أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سامعين الكرام حاضرين مجلس میرے چھوٹے بڑے دینی ملی بھائیو اور دوستو سب سے پہلے اللہ وحدہ لا شریک کا شکر ہے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت میں پیدا کیا درود و سلام ہو اس نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جس پر اللہ تبارک و تعالی کی دیگر مخلوقات بھی درود و سلام بھیجتی ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامعین کرام آج تاریخ سفر کا مہینہ شروع ہو چکا ہے کچھ ممالک میں سفر کا مہینہ گزشتہ کل ہی شروع ہو چکا تھا بہرکیف سفر کی پہلی تاریخ اس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا ایک بہت اہم کام کو انجام دیا جو کہ اسلامی ہسٹری تھی جو تاریخ تھی اس کو بدل کر کے رکھ دیا ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا سفر کے مہینے کو بہت سارے لوگ نحوست کا مہینہ سمجھتے ہیں نہیں سمجھنا چاہیے اس مہینے میں بہت سارے لوگ شادی بیاہ یا مختلف قسم کے مہمات سے باز رہتے ہیں نہ ہونا چاہیے ایسا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اہم کام کو اس مہینے میں انجام دیا اور وہ تھا ہجرت تو انشاءاللہ آج کے اس مجلس میں میں آپ کے سامنے ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو کروں گا ہجرت عربی کے ورڈ سے بنا ہے جس کا روٹ ورڈ ہے
हा जीम रा हजरा यहजुरु हजरन जिसके माने होते हैं छोड़ देना। जिसके माने होते हैं तर्क कर देना, लिफ्ट कर देना, मुंतकिल हो जाना, हट जाना। कुरान मजीद में और जो अशार हैं मुख्तलिफ अशार, इसमें इसकी दलील मिलती है, जैसे कि वो आयत दलील है इस पर कि वह जुरूहुन्ना फिल मसाजिअ, उन्हें छोड़ दो। बहरहाल ये हिजरत जो है छोड़ने के माना देता है, और हिजरत दो किस्म की होती है, एक हिस्सी और एक मानवी। हिस्सी और मानवी। मानवी यानी ऐसी हिजरत जो इंसान अपने जानो माल से किसी एक ऐसी चीज को छोड़ जाता है, अपने हर उन चीजों को छोड़ जाता है जहां वो रहता है और उसे वो पसंद ना आती हो, या किसी और वजह से, या तो उसे शरीयत हुक्म देती है। और हिस्सी वो हिजरत हुई कि हम ऐसी बुराइयों से बाज आते हैं जिसके करने पर कोई रूलिंग हमें मना करती है, कोई कायदे इलाही कवानीन, खुदा के कवानीन, अल्लाह के कवानीन हमें मना करते हैं। तो ये हो गई हिजरत। इसकी शरी तारीफ पर उलमाए कराम लिखते हैं कि तरकु दारिल कुफरी वल खुरूज मिन्हा इला दारिल इस्लाम, कि कुफ्र की जगह को छोड़ करके वहां से निकलना और ऐसी जगह की तरफ कूच कर जाना जहां इस्लाम कायम हो या इस्लाम कायम किया जा सके। ये शरी तारीफ हुई। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह वो कहते हैं अल हिजरत फि शरई तरकु मा नहल्लाहु अन, कि शरीयत के मुताबिक हिजरत वो चीज है हर उन चीजों से बाज आ जाना जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने मना किया है, हर उन चीजों से अपने आप को सेग्रीगेट कर लेना, बचा लेना जिससे अल्लाह तबारक व ताला ने मना किया है। और वो हदीस भी आती है कि अल मुहाजिरु मन हजर मानहल्लाहु अन, बुखारी की हदीस है कि मुहाजिर वो शख्स होता है जो हर उन चीजों से बाज आ जाता है जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने मना किया है, न करने का हुक्म दिया, प्रोहिबिटेड करा दिया है। नजरतुन नईम के मुअल्लिफ लिखते हैं कि अल हिजरतु हिजरतान, हिजरत जो होती है दो तरह की होती है, हिजरतुल अवतान व हिजरतुल इस्म वल उद्वान। एक तो होती है कि वतन की हिजरत और दूसरी क्या है, अपने गुनाहों की हिजरत। और इसमें से अफजल जो है वह अफजल हुमा हिजरतुल इस्मी वल उद्वान, उसमें से अफजल क्या है कि अपने गुनाहों से बाज आ जाना, क्योंकि इससे खुदा राजी होता है और शैतान इससे जलील खार होता है। नजरतुन नईम की ये इबारत है। तो ये एक तमहीदी बातें थी। हम लोग मौजू की तरफ आते हैं कि हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत नबूवत मिलती है। नबूवत मिलने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की नशर व इशात में लग जाते हैं, कबीला खानदान वालों को दीन की तरफ बुलाते हैं, लेकिन शर पसंद और औबाश लोग
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके मानने वालों को सताना शुरू कर देते हैं, जो भी इस्लाम कबूल करता उन्हें सताना शुरू कर देते। तो सन 5 नबूवत की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा किराम को जो सताए जा रहे थे हिजरत करने का हुक्म देते हैं। और सन 5 नबूवत में, नबूवत देखिए अलग चीज होती है, हिजरत अलग चीज होती है। हिजरत होती है, कैलेंडर उस वक्त शुरू होता है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत कर जाते हैं मदीना पे। और नबूवत हिजरत से पहले का मरहला जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इकरा का वर्ड मिला था, उस वक्त से लेकर के हिजरत तक का दिन, ये नबूवत। तो सन 5 नबूवत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक 12 अफराद हबशा की जानिब, जिसमें से कुछ औरतें भी थी, कुछ रिवायत में आता है कि 2 औरतें थी और कुछ रिवायत में आता है 4 औरतें थी, इनके हमराह लोग हबशा की जानिब हिजरत करते हैं हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की क्यादत। जब ये लोग हिजरत करके वहां जाते हैं हबशा, तो कुछ दिनों के बाद उन्हें ऐसी खबर मिलती है कि अब मक्का वाले मुसलमानों को सताना छोड़ दिए हैं, माहौल ठीक हो चुका है, वापस आते हैं। कुछ लोग वापस आते हैं, देखते हैं कि जब मक्का वापस आते हैं और वापस आने के बाद देखते हैं कि माहौल तो बिल्कुल वैसा के वैसा ही है और बल्कि मामला बिगड़ा हुआ है। तो फिर दोबारा हबशा की तरफ हिजरत की जाती है और एक बड़े काफिले के साथ, जिसमें रिवायतों में आता है कि कुछ रिवायतों में आता है कि 70 अफराद, कुछ रिवायतों में आता है कि 80 अफराद या 80 से ज्यादा लोग थे। और ये लोग हबशा की जानिब दोबारा हिजरत करते हैं और ये दूसरी हिजरत थी हबशा की जानिब, मदीना नहीं, हबशा की जानिब ये दूसरी हिजरत ठहरी। मुसलमान ये क्यों किए? अपने दीन को बचाने के लिए। फिर भी यहां जो कुछ बचे कुचे मुसलमान थे मक्का के अंदर, अभी तक उन्हें बहुत ज्यादा सताया जा रहा था, बहुत ज्यादा उन्हें परेशान किया जा रहा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिल चुका था दावत को आम करने के लिए। वो हमेशा इस कोशिश में रहते थे कि किस तरह से लोगों को हम दावत पहुंचाए। जब भी कोई काफिला आता बाहर से, बाहर के मुल्क से या बाहर के बस्तियों से मक्का, तो उस वक्त क्या होता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास जाते, बाकायदा उन्हें दावत पहुंचाते। तो उन्हीं में से क्या था कि सन 11 नबूवत की बात है, यसरिब नामी एरिया जो कि मक्का से शिमाल के जानिब 500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद, जहां पर औस खजरज जैसा बड़ा कबीला ठहरता था, वो लोग हज के मौसम में मक्का आया करते थे हज अदा करने के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए, उनके पास भी जाते थे। तो 11 नबूवत की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां गए और उन लोगों को इस्लाम की दावत पेश की। उन लोगों ने समझा, इस्लाम को जाना पहचाना, और 6 लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। सन 11 नबूवत की बात है, 6 लोगों ने इस्लाम कबूल किया और ये 6 लोग अपने कबीले, अपने बस्ती में जाते हैं यसरब में, और इस अच्छी बात की, इस दीन की प्रचार में लग जाते हैं, इस दीन की नशरो इशात में लगते हैं अपने एरिया यसरिब में, अपने खानदान में, अपने कबीले में, औस और खजरज में। तो वहां क्या होता है, जब दूसरा सा या नेक्स्ट ईयर जब होता है या 12वीं नबूवत, उस वक्त क्या होता है कि 12 अफराद आते हैं यसरिब से और वो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाकायदा तौर पर एक बयात करते हैं, जिसको बयाते अकबा
اولیٰ کے نام سے جانا جاتا ہے، 12 نبوت میں یہ بیعت ہوتی اور اس بیعت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، چوری نہ کرنا، زنا نہ کرنا، اپنی اولاد کو قتل نہ کرنا، ان باتوں پر بیعت ہوتی ہے۔ اور جب یہ لوگ پھر واپس جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی جن کا نام مصعب بن عمیر اور دوسرے ایک صحابی جو کہ عبداللہ ابن ام مکتوم ہوتے ہیں، ان دونوں کو ان 12 افراد کے ساتھ یثرب روانہ کرتے ہیں۔ مصعب بن عمیر اسد بن زرارہ کے گھر میں جا کر کے یثرب میں ٹھہرتے ہیں اور پوری ایک سال تک مدینے میں جو یثرب تھا، ابھی مدینہ نام نہیں پڑا تھا، ہر گھر میں جاتے اور اسلام کی پرچار کرتے، اسلام کی دعوت دیتے۔ یہ 12 نبوت کی بات ہے۔ یثرب میں، یہاں مکہ تھا جہاں پر لوگوں کو ستایا جا رہا تھا، جو کہ جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے وہاں پر بہت زیادہ ستایا جا رہا تھا، اور یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب بن عمیر کو یثرب بھیجا، عبداللہ ابن مکتوم کو یثرب بھیجا، اور وہ 12 افراد جو بیعت کر چکے تھے اسد بن زرارہ، ان کے ہاتھوں سے جہاں پر وہ لوگ جا کر کے گھر گھر جا کر کے اسلام کی دعوت پھیلائے، پہنچائے۔ تو کیا ہوا اس کے نتیجے میں؟ اس کے آگے کے سال، یعنی سن 13 نبوت میں ایک قافلہ 80 افراد پر مشتمل یا 70 سے کچھ زائد افراد پر مشتمل ایک قافلہ آتا ہے، اور وہی حج کا موسم ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرتے ہیں۔ اس بیعت کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس بن عبد المطلب بھی موجود ہوتے ہیں، اور ان کے اسرار پر جو کہ اوس اور خزرج کی جانب سے آئے ہوئے افراد تھے، اور ان کے اسرار تھا، ان کا اسرار کیا تھا کہ مکہ میں نبی ہے اور ایک نبی کو ستایا جا رہا ہے، ایمان والوں کو ستایا جا رہا ہے، انہیں مارا جا رہا ہے، انہیں پیٹا جا رہا ہے، انہیں ہر طرح کی اذیتیں دی جا رہی ہیں، انہیں مصیبتوں پر مصیبتیں ڈالی جا رہی ہیں۔ تو یہ اوس اور خزرج والے چاہ رہے تھے کہ ہم یثرب میں کافی لوگ مسلمان ہو چکے ہیں، ہم انہیں اپنے پاس بلا لیں گے، ان کی اذیتیں ختم ہو جائیں گے۔ یہ اسرار۔ تو عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ ان سے خطاب کرتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد اپنے خاندان اور قبیلے میں محفوظ ہیں، تم بہتر جانتے ہو کہ یہ اپنے علاقے میں کتنے محبوب ہیں اور کتنے محفوظ ہیں، ہاں اگر تم انہیں لے جانا چاہتے ہو اپنے ساتھ تو تمہیں اسی طرح ان کی حفاظت کرنی ہوگی جس طرح کہ تم اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہو، جس طرح کہ تم اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہو، جس طرح کہ تم اپنے اہل خانہ کی حفاظت کرتے ہو۔ اس پر کیا ہوا کہ کعب رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر اختیار ہے، ہم آپ کے منتظر ہیں اور یہاں آپ کو ستایا جا رہا ہے، یہ آپ پر اختیار ہے، اور بیعت ہو جاتی ہے۔ بیعت ان باتوں پر بھی ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیعت کرتے ہیں کہ جب میں آؤں گا تو وہاں حفاظت ہوگی، امر بالمعروف والنہی عن المنکر کو قائم کیا جائے گا، اطاعت کی جائے گی،
نافرمانی سے باز رہا جائے گا, شرک نہ ہو, تو ان کچھ باتوں پر بیعت ہوتی ہے. اس بیعت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو ہجرت کا اعلان کھلے طور پر کر دیتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مجھے خواب میں وہ جگہ دکھا دی گئی جہاں پر ہجرت کرنا ہے, یعنی کہ کھجوروں والی جگہ اور وہ بلیک اسٹون کے بیچ والی جگہ ہے, کھجوروں والی جگہ اور جو کالے پتھر سے گھرے ہوا جگہ ہے, یعنی کہ وہ مدینہ کی طرف اشارہ تھا. اس اشارہ کو پا کر کے صحابہ کرام کی جماعت در جماعت ہجرت کرنا شروع کر دی ہے. کدھر؟ یثرب کی جانب, جہاں پر اوس اور خزرج کا قبیلہ ٹھہرا ہوا تھا. تو ان ہجرت کرنے والوں میں سے ابو سلمہ کا واقعہ بہت مشہور ہے کہ وہ ہجرت کرتے ہیں, انہیں آ کر کے روک لیتے ہیں مکہ والے, وہ کہتے ہیں کہ تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ لیکن اپنے اہل و خانہ کو نہ لے کر کے جاؤ. پھر ان کی جو اہلیہ تھی ام سلمہ, بعد میں ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے, ان کے اشتیاق پر کافی زیادہ مضطرب رہتی تھی. تو کسی طرح اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کرتے ہیں, کعبے میں جاتے ہیں, کھڑے ہو کر کے نماز ادا کرتے ہیں, پھر علل اعلان اعلان کرتے ہیں کہ میں ہجرت کر رہا ہوں, اگر کوئی کسی کو اعتراض ہے میرے ہجرت پر تو وہ آئے اور مجھ سے مقابلہ کرے. اور اس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی 20 افراد کے ساتھ مدینے کی جانب روانہ ہوتے ہیں. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ گنے چنے صحابہ کرام باقی رہ جاتے ہیں, جس میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, حضرت ابو بکر کے اہل خانہ تھے اور کچھ لوگ تھے. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ جب مکہ والے دیکھتے ہیں ان کو ہجرت کرتے ہوئے, مسلمان ایک جگہ جمع ہو رہے ہیں, یعنی کہ مسلمانوں کی ایمان والوں کی قوتیں, ان کی طاقتیں سینٹرلائز ہو رہی ہیں, جو بکھری ہوئی تھی وہ اب ایک جگہ جمع ہو رہی ہے. انہیں بہت زیادہ ڈر لائق ہو گیا. کیوں ڈر لائق ہوا؟ پہلی چیز کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کو ڈر تھا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں پہنچ جائے تو ان کی جو تاثیر ہے, ان کی زبان میں جو تاثیر ہے, ان کی جو شخصیت میں جو تاثیر ہے, وہ ایک انقلاب برپا کر دے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر ہجرت کر گئے تو ان کی انقلابی شخصیت انقلاب برپا کر دے گی. یہ پہلی چیز تھی. دوسری چیز کیا تھی کہ مکے کے اندر رہ کر کے ہم انہیں کنٹرول کر لیتے ہیں, لیکن یہ جب اگر باہر چلے جائیں گے, صحابہ کرام جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں, اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں, جب یہ ہمارے ہاتھ کے کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے تو ان محبت کرنے والوں کو ہم نہ روک پائیں گے. دوسری وجہ. تیسری وجہ تھی کہ مکہ والے تجارت کرتے تھے شام والوں کے ساتھ, شام والوں کے ساتھ تجارت کرتے تھے, اور اس تجارت کے لیے جو قافلہ روانہ ہوتا تھا وہ مدینہ ہوتے ہوئے, مدینہ ہوتے ہوئے یعنی اوس اور خزرج کے علاقے سے گزرتے ہوئے انہیں شام جانا پڑتا تھا, اور وہ ایک بڑا بزنس کرتے تھے, ایسا نہیں کہ چھوٹی موٹا تجارت, 2.5 لاکھ اشرفیوں کا تجارت تھی شام والوں کے ساتھ, 2.5 لاکھ اشرفیوں کا ان کا ٹینیور تھا, ان کی جو جی ڈی پی تھی یعنی جو گروتھ تھا 2.5 لاکھ اشرفی. انہیں ڈر لائق ہو گیا کہ یہ اوس اور خزرج اگر مسلمان ہو گئے اور ان کے بیچ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تو ہمارا راستہ بند ہو جائے گا, کیونکہ اوس اور خزرج جو ہے نا سالہ سال سے آپس میں دوسرے سے لڑتے رہتے تھے, اوس والے خزرج والے کو مارتے تھے, خزرج والے اوس والے کو مارتے تھے, ان کو لڑائی کا تجربہ تھا.
इन्हें मैदाने जंग का हर हर गुर मालूम था। अब इन्हें डर लायक हो गया कि अगर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह वहां पहुंच जाते हैं तो हमारी सारी, हमारा बिजनेस खत्म, हमारी सियादत खत्म हो जाएगी, हमारी क्यादत खत्म हो जाएगी, हमारी शोहरत खत्म हो जाएगी, हमारा बिजनेस ठप पड़ जाएगा। तो इसीलिए मक्का वाले जो कि बड़े बड़े सरदार थे, उन सरदारों में अबू जहल, अबुल हकम कहा जाता था, अबुल बुखारी, उतबा, शैबा, अबुल अस्वद, उमैया बिन खल्फ, बड़े बड़े सरदार एक जगह जमा हुए दारुन नदवा में, जो पार्लियामेंट थी उनकी, उस पार्लियामेंट में जमा हुए किस लिए कि इस मोहम्मद का काम खत्म किया जाए। यही जड़ है ना। मुख्तलिफ लोगों ने अपने अपने तौर पर मुख्तलिफ मशवरे दिए कि क्या किया जाए। अबुल बुखारी ने कहा कि इसे जिला वतन कर दिया जाए, यानी इसे मुल्क से बाहर भेज दिया जाए। तो उस वक्त क्या हुआ था, ये जब मीटिंग बैठी हुई थी इन शरीरों की, तो उस वक्त इबलीस जो के मलऊन इबलीस, वही इबलीस जो जन्नत से निकाला गया था, वो शेख नजदी की शक्ल में इस मजलिस में आता है और जो बड़े बड़े सरदार थे उसे अननोन समझ करके इग्नोर करते हैं। लेकिन वो कहता है कि मैं नजदी के शेखों में से एक शेख हूं। बहरहाल उसे इजाजत दे दी जाती है उस मजलिस में, और यही उस वक्त का सदर बनता है उस मजलिस का। जब कहा जाता है कि इसे मोहम्मद को जिला वतन कर दिया जाए, उसे मुल्क से दरबदर कर दिया जाए, मुल्क से बाहर निकाल दिया जाए, तो ये लाइन शेख नजदी क्या बोलता है कि तुम इसे जिला वतन कर दोगे, बाहर कर दोगे, तो बाहर तो उसकी जबान में इतनी तासीर है कि वो कुछ ही दिनों में अपनी जमात बना लेगा और वो तुम पर आकर के अटैक कर देगा। अबुल अस्वद कहता है, जो दूसरे उसके बड़े बड़े सरदार थे उनमें से एक कहता है कि इसे कैद कर दिया जाए, बांध दिया जाए और कैद कर दिया जाए। अबुल बुखारी कहता है कि ये शेख नजदी बोलता है, जो इबलीस था, लाइन था, वो कहता है कि तुम इसे क्या कैद करोगे, इसके महबूब और इसके साथी इतने इन पर फिदा है कि तुम इसे कैद करके दो दिन नहीं रख सकोगे, आएंगे उनके साथी और उनको छुड़ा ले जाएंगे, कैद नहीं रख सकोगे। तो अबुल हकम, जो अबुल जहल होता है, अबुल हकम कहता है, वो अपनी राय पेश करता है कि हमें का हर एक कबीले में से एक एक फर्द आए, नंगी तलवार लेकर के जमा हो और बयक वक्त मोहम्मद पर हमला किया जाए और उसका काम खत्म कर दिया जाए। इससे क्या होगा कि उसका जो कबीला है, यानी मोहम्मद का जो कबीला है, अब्द मुनाफ वाले, कुरैश वाले, वो हमसे बदला नहीं ले सकेंगे और ज्यादा से ज्यादा दियत मांगेंगे तो दे देंगे। ये शेख नजदी इबलीस बोलता है अल कौल मा कौल हादल फतह कि हां ये बड़ी अच्छी बात है जो इस नौजवान ने बताए कि हर कबीले का एक एक शख्स आए और मोहम्मद पर बैक वक्त हमला हो, जिससे क्या होगा कि अब्द मुनाफ वाले सारे कबीले वालों से ना लड़ सकेंगे। 12 कबीले से लड़ना कोई मामूली बात नहीं है। तो इस बात पर ये लोग तय हो जाती है। इधर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत जिब्राइल अलैहि सलाम को भेजता है और इनके सारे करतूतों से आगाह कर देता है कि इस तरह दारुन नदवा में साजिशें रची जा रही है, वहां के पार्लियामेंट में आपके खिलाफ साजिशें रची जा रही है।
आज भी होता है कि पार्लियामेंट की जब बात आती है ना, तो हर पार्लियामेंट में मुसलमानों के लिए साजिशें रची जाती हैं, चाहे वो किसी मुल्क का हो, समझने वाले समझ जा सकते हैं। तो ये होता है हर पार्लियामेंट में, हर दारुन नदवा में मुसलमानों को खत्म करने के लिए इसी तरह की साजिशें रची जाती हैं। जो उस वक्त बड़े बड़े 12 सरदार थे ना, अगर गिनेंगे, अगर आज भी हिसाब लगाएंगे, तो बड़े बड़े 12 यहूदियों के सरदार मिलेंगे जो दुनिया को आज नचा रहे हैं। और अगर हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में भी अगर गिनेंगे, तो वही कुछ 12 की तादाद आ जाएगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल के खबर देने पर वहां से निकलते हैं, अपने घर से निकलते हैं। दोपहर का वक्त था, सीधे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर की तरफ जाते हैं। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु और उनके अहले खाना देख करके बोलते हैं कि ये तो मोहम्मद आ रहे हैं, जरूर होना हो कोई बड़ा अहम मामला होगा, उसी वजह से इस वक्त आ रहे हैं, वरना तो मोहम्मद इस वक्त ना आते थे, इस वक्त नहीं आते थे। आते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दस्तक देते हैं, इजाजत तलब करते हैं, घर के अंदर दाखिल होते हैं। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनों भी कठिन मौका हो, कितनों भी मुश्किल मौका हो, डिफिकल्ट सिचुएशन हो, लेकिन जो अल्लाह का कानून है उसको कभी नहीं तोड़ा। घर में दाखिल हो रहे हैं, वहां उनकी बीवी मौजूद है, अपने ससुर के घर में जा रहे हैं, अपने दोस्त के घर में जा रहे हैं, लेकिन इजाजत तलब कर रहे हैं। बहरहाल ये एक इजाफी बातें हैं, ऐसे अहम मौके पर भी इजाजत तलब कर रहे हैं। हजरत अबू बकर इजाजत देते हैं। घर के अंदर दाखिल होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं खलवा, मतलब अगर कोई दूसरे लोग हैं तो उन्हें यहां से हटा दिया जाए। हजरत अबू बकर कहते हैं कि ये तो आप ही के अहले खाना है, ये जो हजरत आयशा है, अभी रुख्सती ना हुई थी, निकाह हो चुका था, रिवायतों में आता है कि रुख्सती ना हुई थी, हजरत आयशा थी, हजरत अस्मा थी और उनके अहले खाना थे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हिजरत की इजाजत मिल चुकी है, अल्लाह ने हिजरत की इजाजत दे दी है। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि फिदा का अबी व उम्मी या रसूलुल्लाह अस्सहबा, कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान जाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुझे भी साथ रहना है इस हिजरत के मौके पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात में जवाब देते हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर आते हैं हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास, उन्हें कहते हैं कि आज रात तुमको मेरी बिस्तर पर, मेरे बिस्तर पर मेरी चादर ओढ़ करके सोना है। देखिए हम मुसलमान होने के नाते से हर चीज में हमें प्लान करना चाहिए, बिना प्लानिंग के हमें कुछ नहीं करना चाहिए, स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो हिजरत का वाकया है ना, इस हिजरत में भी बड़े दुरूस हैं, बड़े बड़े असबाक हैं, ये हमारी जिंदगी के लिए एक टर्निंग पॉइंट बन सकता है। हिजरत करने जा रहे हैं, हजरत अली से कह रहे हैं कि आज रात मेरे बिस्तर पर मेरी चादर ओढ़ करके सोना है, और ये कुछ अमानतें रखी हुई है इन कुफारों मुशरिकीन के, उनको वापस करके तुमको हमारे साथ मिल जाना है। देखिए आज हम मुसलमानों के अंदर एक पॉइंट की बात है कि अगर हमें कोई सताता है और उसकी कोई चीज रखी हुई होती है हमारे पास, तो फौरन हमारे दिमाग में आता है कि उसका सामान बर्बाद जाए, उसकी सारी चीजें जाए जहन्नम में, यही दिल में आता है ना, नहीं आनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वजह से वो महबूब शहर छोड़ना पड़ा है, लेकिन फिर भी अमानत का ख्याल है, इसीलिए तो अमीन और सादिक बने थे, और कुफार और मुशरिकीन को भी ये बात का यकीन था कि ये अमीन है, ये सादिक है, ये अमानतदारी में खयानत नहीं करेंगे। मारने आ रहे हैं, कत्ल की साजिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी अमानतदारी पर उनको शक नहीं। रात का मौका होता है, इधर कुरैश के सरदारान, कुरैश के
सरदारान क्या होता है कि कबीले के कबीले, कुछ रिवायत में आता है कि 11 लोग, कुछ में आता है 12 लोग, और एक में आता है कि 17 लोग नंगी तलवार लेकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेराव कर लेते हैं। नंगी तलवार लेकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेराव करके बैठ जाते हैं कि रसूलुल्लाह जब घर से निकलेंगे बैक वक्त उन पर वार करेंगे, रात अंधेरी होगी और अब्द मुनाफ वाले पहचान ना पाएंगे कि किसने वार किया था। सबकी तलवारें रंगी होंगी, सबकी तलवारें रंगी होंगी और वो इन 12 या 15 या 17 से मुकाबला न ले पाएंगे। ये तदबीर करके बैठते हैं। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली को हिदायत दे करके उनके सामने से अपने हाथ में कुछ कंकरियां लेते हैं, सैंड लेते हैं, मिट्टियां लेते हैं, जो बालू होता है वो लेते हैं, और सूरह यासीन की वो दुआ, वो आयत, इब्तिदाई आयत है, वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फाख्शैनाहुम व हुम ला युबसिरून, कि हमने उनके आगे आड़ लगा दी, हमने उनके पीछे आड़ लगा दी और उनके आंखों को अंधा कर दिया जिसकी वजह से वो देख नहीं पा रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत तिलावत करते हुए उनके सरों पर कंकरियां डालते हुए निकल गए उनके सामने से। वयमकुरूना वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, कि ये लोग एक साजिश कर रहे थे यहां बैठ करके और अल्लाह एक प्लान, एक तदबीर कर रहा था, और अल्लाह का प्लान, अल्लाह की तदबीर वही गालिब आने वाली, वही आला है, वही ऊंचा है, वही बेहतर है, वही सही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सरों में कंकरियां डालते हुए उनके सामने से निकल जाते हैं, लेकिन पता नहीं चलता है इन्हें। दूर से कोई शख्स जो कि इन घेराव करने वालों में से न था, दूर से कोई शख्स देख रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने से निकले, वो आता है, कहते हैं क्यों बैठे हुए हो तुम लोग यहां, कहते हैं कि हम अपने मिशन पर बैठे हुए हैं, वो निकलेंगे और वार करेंगे। वो शख्स कहता है कि तुम्हारे सामने से वो निकल गए, देखो तुम्हारे सरों में मिट्टियां डालते हुए, कंकरियां डालते हुए। वो सर झाड़ करके देखते हैं तो सही में मिट्टी है, कंकर है, लेकिन उनमें से कुछ लोग बोलते हैं कि झांक करके देखते हैं खिड़की में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर को, जहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही हिदायत दे दी थी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को कि मेरी चारपाई पर मेरी चादर ओढ़ करके सो जाना। वो देखते हैं कि यहाँ तो सोया हुआ है शख्स, वो सोचते हैं कि मोहम्मद है, मोहम्मद तो सोए हुए है। उस शख्स को झूठा बोल करके उसे भगा देते हैं, चल भाग यहां से। और सुबह जब होती है हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब देखते हैं बिस्तर पर, है ना, तो दम गुस्से से आग बगोले हो जाते हैं, हजरत अली को मारना पीटना शुरू कर देते हैं, बाहर निकालते हैं, पूछते हैं बताओ मोहम्मद कहाँ है। हमारा ईमान होना चाहिए उसी तरह जिस तरह के सहाबा कराम था। हजरत अली से ना बुलवा सके कि मोहम्मद कहाँ है, परेशान होकर के ये लोग, ये कुफार मुशकीन के ग्रोह जाते हैं हजरत अबू बकर के घर, क्योंकि उनको मालूम था कि अगर यहां मोहम्मद नहीं है तो वो अपने महबूब साथी सिद्दीक अकबर के घर में होंगे, अपने खलील के घर में होंगे। वहां जाते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं, हजरत अस्मा दरवाजा खोलती है, जो बड़ी बेटी थी हजरत आयशा रसूलल्लाह तआला अन्हु की, बड़ी बहन का नाम अस्मा था, वो दरवाजा खोलती है, उनसे पूछते हैं कि कहां है अब्बा जान, कहां है मोहम्मद। वो कहते हैं मुझे नहीं पता। इतना जोर से चमाटा मारता अबू जहल कि उनके कान की बाली नीचे गिर जाती है। ये बदबख्त इतना जोर से चमाटा मारता है कि कान की बाली गिर जाती है, और ये लोग परेशान होकर के हर तरफ सिक्योरिटी मुकर्रर कर देते हैं। मक्का के बाहर जाने वाले जितने भी रास्ते थे, हर जगह पहरेदारी, हर जगह सिक्योरिटी, अपनी आर्मी को बोट
टाइट कर देते हैं कि हर रास्ते पर बैठ जाओ, किधर से निकलेंगे मोहम्मद? और इधर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी मदीना जाने का जो रास्ता था वो शिमाल की जानिब था, मक्का से शिमाल की जानिब। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर जुनूब की जानिब जाते हैं। इन्हें मालूम था कि ये बदबख्त लोग उसी रास्ते की तरफ ज्यादा जाएंगे और तलाश करेंगे। देखिए भाई, हिकमत हिकमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हिजरत थी ना, बड़ी हिकमत से खाली थी, भरी हुई थी, कि उन लोगों ने रास्ता बदल दिया। जाना उधर था लेकिन उन लोगों ने रास्ता इधर का इख्तियार किया, जिधर पहाड़ थे, झाड़ियां थी, रास्ते मतलब ठीक ना थे, कंकरियों वाले रास्ते थे। इतनी ज्यादा कंकरियां थी वो पहाड़ी वाले रास्ते पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, कुछ रिवायतों में आता है, इब्ने हिशाम की तारीख में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत अबू बकर अपने कांधे पर उठा लिए और उस गार पर पहुंचे जो मशहूर गार है। आज तक दो गार बहुत मशहूर है, गारे हिरा और गारे सौर, दो गार बहुत मशहूर है। तो उस जगह पहुंचते हैं, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश करते हैं कि आप थोड़ा देर बाहर ठहरे, मैं गार की सफाई कर लूं, क्योंकि रात का मौसम है, रात का समय है, एक तो अंधेरी रात पहाड़ की ऊंचाई पर गार के अंदर अचानक चले गए, कुछ हो गया तो बड़ी दिक्कत। हजरत अबू बकर गुजारिश करते हैं कि आप थोड़ी देर ठहरे और मैं सफाई कर लेता हूँ। सफाई करते हैं हजरत अबू बकर रसूलुल्लाह तआला अन्हु और जितने भी उसमें सुराख वगैरह थे, उमूमन देखेंगे, जाकर के देखेंगे आप लोग भी किसी केव में किसी गार में, तो उमूमन सुराख होते हैं मुख्तलिफ किस्म के, चूहे कभी बिल बना देते हैं, कभी सांप बना दिया, कभी झिंगुर बना दिए, ये वो, उसी तरह वहां पर भी सुराख लगा, बहुत सारा सुराख था। हजरत अबू बकर रसूलुल्लाह तआला अन्हु अपने कपड़े को फाड़ फाड़ करके उनके सुराखों को, वो सुराख थे उनको बंद कर रहे थे, लेकिन लास्ट में कुछ सुराख बाकी रह गए, दो सुराख। तो अब उसे छुपाने के लिए कुछ था ही नहीं, तो अपना पैर रख दिया वहां पर, अपनी उंगलियां रख दी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदर बुलाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रान पर अपना सर रख करके आराम करने लगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख लगी, लेकिन उस वक्त क्या हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पैर में वो जो सुराख था, उस सुराख से कोई मोजी जानवर ने डस लिया। यहाँ पर मुख्तलिफ गलत रिवायतें हैं कि वो ऐसा अजदहा था, जो कुछ ये था वो था, वो ज़ईफ़ हदीसों से हैं। बहरहाल कोई मोजी जानवर उनको काट लेते हैं। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिस्टर्ब न करना चाह रहे थे, लेकिन फिर भी क्या होता है कि इंसानी दर्द है, आखिरकार है तो इंसान। इस हिजरत के वाक्य से ना बड़ी बड़ी चीजें समझ में आती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले इंसान थे, अगर अल्लाह चाहता ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से उठा करके मदीना भेज देता। इतनी परेशानियां, इतनी स्ट्रैटेजी बनाना, ये सारी चीजें क्यों है? मुसलमानों के लिए एक आइडियल बनाना था कि ऐसे हालात हर मुसलमान की जिंदगी में आ सकता है, हर फर्द वाहिद की जिंदगी में ऐसे हालात आ सकते हैं, और ऐसे अगर हालात आ जाए तो उस वक्त हमें क्या करना होगा, उसी लिए सारी चीजें दिखाना था अल्लाह को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे। तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस दर्द से ताब ना ला सके और आंसू टपक पड़ा, आंसू टपक पड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिर सी बात है यहां से आंसू टपकेगा तो रान पर ही गिरेगा ना। देखो वहां पर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक रख करके सो रहे थे, उनके चेहरे पर गिरा, चेहरे पर गिरने की वजह से उनकी आंख खुल गई। पूछा क्या मामला है अबू बकर, रो रहे हैं?
बताया गया कि किसी ने काट लिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लुआब, अपना थूक जो है वहां पर लगाते हैं, वो बहरहाल दर्द से शिफा होती है। इस दौरान क्या था कि हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके खानदान वालों को लगा दिया था, पूरी तरीके से बिजी कर दिया था। किस चीज के लिए? हजरत अबू बकर के बेटे अब्दुल्लाह बिन अबू बकर, वो क्या होता था कि मक्के में दिन में रहते थे और रात में आकर के इस गार में जो कुछ यहां मशवरे होते थे उन सारी चीजों की खबर इनको देते थे कि मक्का वाले आपके लिए ये प्लान कर रहे हैं, ऐसा ऐसा स्ट्रेटजी कर रहे हैं, यहां इतनी सिक्योरिटियां हैं, वहां फला है, ये है वो है, सारी चीजें बताते थे। और रात खत्म होने से पहले यानी दिन शुरू होने से पहले वो क्या करते थे, फिर मक्का आ जाते थे और मक्के वालों के साथ ऐसा रहते थे गोया कि वो मक्के में ही रात गुजारे हैं। और ये अबू बकर के बेटे, अबू बकर के गुलाम, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के गुलाम आमिर बिन फुहैरा, उनकी एक ड्यूटी लग गई। क्या? कि वो बकरियों को लेकर के उसी रास्ते से जाते जिस रास्ते से अब्दुल्लाह बिन अबू बकर गए थे खबर पहुंचाने के लिए। इससे दो फायदा, बकरियां लेकर के जाते थे आमिर बिन फुहैरा। सहाबा कराम का नाम हमें याद रखना चाहिए, हमें बहुत सारे वो लोग होते हैं मुख्तलिफ नाम याद रहते हैं, पता नहीं क्या क्या एक्टर्स, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, हमें ये सब नाम याद नहीं रहते हैं। आमिर बिन फुहैरा वो बकरियां लेकर के जाते उसी रास्ते से जिस रास्ते से अब्दुल्लाह बिन अबू बकर इंफॉर्मेशन देने के लिए गए थे गार तक। दो फायदे उसके, क्या फायदे कि एक तो वो फायदा कि अब्दुल्लाह बिन अबू बकर जिस रास्ते से गए थे कहीं पैर के निशान ना पड़ जाए और ये मक्का वाले उन तक ना पहुंच जाए, तो बकरियों के पैर से जो वो चलने का होता था जिसकी वजह से अबू बकर अब्दुल्लाह बिन अबू बकर के पैर के निशानात मिट जाते थे, उनके आने जाने की निशानी मिट जाए, बड़े कयाफा शनास होते थे वो लोग। आजकल क्या होता है क्या कि किसी चीज को किसी को पकड़ना होता है तो कुत्तों को यूज करते हैं, पता नहीं क्या क्या यूज करते हैं, लेकिन उस वक्त के लोग बड़े माहिर हुआ करते थे, सूंग करके बता देते थे कि इस रास्ते से कौन गया है, बता दे ऊंट को देख करके बता देते थे कि ये किस नस्ल की ऊंट है, घोड़े को देख करके बता देते थे कि यह कहाँ का घोड़ा है, इतने बड़े माहिर होते थे। तो उस पैर के निशान को मिटाने के लिए आमिर बिन फुहैरा की बकरियां काम आती थी और उस रास्ते से उस गार तक पहुंचते थे। और गार तक पहुंचने के बाद क्या होता था कि उन बकरियों का दूध दू करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हजरत अबू बकर को पेश करते थे और यही 3 दिन तक उनका खाना था, बकरियों का दूध। आज कल क्या होता है कि हम लोग को थोड़ी सी भूख लगती है तो परेशान होकर के चलो क्या बकरे हैं मौली साहब भागो रहे यहां से, तो नहीं, दीन के लिए कुर्बानी पेश होनी चाहिए। 3 दिन के बाद क्या होता है, क्या अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, देखिए कितना ज्यादा प्रीप्लान था, हर चीज में प्रीप्लान। आज जो होते हैं ना यहूदी या क्रिश्चियंस या तो हमारे भाई लोग जो हैं पार्लियामेंट वाले से, कितना बड़ा बड़ा प्लान बना करके रखे हैं 100 साल का, पता नहीं आइंदा कितने इनके इलेक्शन से आएंगे उसके बाद का क्या क्या प्लान बना हुआ है पहले से, लेकिन हमारे मुसलमान लोगों को बिरयानी की प्लान होगी। तो बहरहाल तो अजद अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो प्लान बना करके रखे थे और अब्दुल्लाह बिन उरैकत जो कि एक गैर मुस्लिम था, अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था, मुसलमान नहीं था, उसको पहले से ही मतलब तय हो गई थी कि हिजरत करना है और इस डेट पर आना है, इस जगह पर आना है और यहां से हिजरत, बड़ा मतलब दलील था, रास्तों को पहचानने वाला था। आज हम लोग जो बोलते हैं ना कह के बड़ा अच्छा ड्राइवर है, हर रास्ते इसे मालूम है, वैसे ही वो अब्दुल्लाह बिन उरैकत, नाम याद रखिएगा अब्दुल्लाह बिन उरैकत को, मतलब 3 दिन के बाद आते हैं, 2 ऊंट पहले से हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तैयार कर लिए थे, है ना, अब्दुल्लाह बिन उरैकत उन ऊंटों को लेकर के आते हैं और वहां से 3 दिन के बाद 3 रातों के बाद सफर शुरू होता है 4 लोगों का छोटा सा काफला मदीने की जानिब। कौन? जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अबू बकर के गुलाम जो थे आमिर बिन फुहैरा और उसके बाद ये जो दलील था
عبداللہ بن عریقت. اب یہ دیکھیں کہ یہ لوگ بھی اس معروف راستے سے نہیں جاتے ہیں جس راستے سے لوگ جایا کرتے تھے. آج ہمیں کیا ہوتا ہے کہ چلو دلی جانا ہے تو کیا ہوگا کہ چلو تمل ناڈ ایکسپریس یا نظام الدین ایکسپریس پکڑ لیتے ہیں اور اسے چلے جائیں. وہ ویسا نہیں, راستہ بدل کر کے ساحلی ایریا سے اساحلی راستے سے جس سے بہت کم لوگ سفر کرتے تھے اس راستے سے ویسا راستہ اختیار کیا مدینے کے لیے. اور یہ لوگ چلتے ہیں, راستہ سفر شروع ہو جاتا ہے, لیکن پھر بھی وہ ایک غیر آباد راستہ تھا, لیکن پھر بھی لوگوں کی, کیونکہ ادھر کیا ہوا تھا کہ مکہ والوں نے جب ان کو خبر ملی تھی کہ محمد نہیں ہے تو ان لوگوں نے اعلان کر دیا تھا, ایک بڑا انعام رکھا تھا. بہت انعام رکھتے ہیں بہت سارے لوگ بھی, مختلف گورنمنٹ والے بھی, جب ان کو کوئی نہیں ملتا ہے نا تو انہیں پکڑ کر لاؤ وہاں سے فلاں جگہ سے اتنا انعام دیا جائے گا 60 لاکھ روپے, ویسے وہ لوگ بھی انعام رکھے تھے, 100 اونٹ دیا جائے گا, ایک دیت کے برابر انعام دیا جائے گا, 100 اونٹ. 100 اونٹ اس وقت کے لیے بڑی چیز تھی, آج بھی اگر کسی کو 100 اونٹ مل جائے بڑا مالدار ہو جائے گا. آج بھی بہت مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ کوئی اگر دائی یہ ہوتا ہے الزام لگ جاتا ہے تو اتنا انعام دیا جائے گا, اتنا کروڑ انعام دیا جائے گا, کوئی بھی اسے زندہ لے کے آؤ مردہ لے کر کے آؤ. تو یہ چیز اس وقت سے چلی آ رہی ہے. مسلمانوں ہم لوگوں کو سمجھنا چاہیے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, اسٹریٹجی کو فالو کرنے چاہیے. تو اس وقت کیا ہوا کہ اس انعام کی لالچ میں سارے لوگ بزی رہے کہ کسی طرح ہم پکڑ لیں. بنو مدلج سے ہوتے ہوئے وہ جس راستے کو اختیار کیے تھے اسی راستے میں بنو مدلج کا قبیلہ پڑتا تھا, اور جس کا سردار سراقہ بن مالک وہ اپنے قبیلے کے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ مل کر کے وہ کچھ باتیں کر رہا تھا. اس کو آ کر کے کوئی خبر دیتا ہے کہ ہمیں کچھ سایہ دکھائی پڑا ہے سمندر کے ساحل پر, تو یہ تو سمجھ جاتا ہے کہ یہ تو وہی ہے, کیونکہ سراقہ بن مالک بڑا مطلب دور اندیش تھا, سمجھ جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں نہیں وہ سب کچھ نہیں ہے, اور اسے بات کو ٹال دیتا ہے, اگنور کر دیتا ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ اس مجلس سے کچھ تھوڑی دیر کے بعد اٹھتا ہے تاکہ کسی کو پتا نہ چلے کہ میں کہیں جا رہا ہوں, اپنی لونڈی کو اشارہ کرتا ہے کہ اس پہاڑی کے پیچھے جو ہے نا جا کر کے گھوڑا لے کر کے آ جاؤں, میں وہاں پر کھڑا رہوں گا. اشارہ کر دیتا ہے کہ پہاڑی کے پیچھے میرا گھوڑا لے کر کے آ جانا, میں وہاں پر کھڑا رہوں گا, یا تم آ کر کے پہلے آ جانا میں آ جاؤں گا وہاں. بہرحال جاتا ہے وہ تھوڑی دیر کے بعد وہاں پر تنہا تنہا کچھ تیر وغیرہ لے کر کے, اور گھوڑا دوڑاتے ہوئے فوراً وہاں تک پہنچتا ہے, ایک دم بالکل قریب رہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, لیکن اللہ کو کیا منظور تھا کہ اس کا گھوڑا گر جاتا ہے. وہ اپنا پھال نکالنے کے لیے اپنا تیر نکال کر کے دیکھتا ہے کہ یہ تو وہ تیر نکلا ہے جو کہ ناکامی والا تیر ہے. پھر رکھتا ہے, گھوڑے کو گالی دیتا ہے, ادھر ادھر گالی گلوچ دیتا ہے, اور پھر سے سوار ہوتا ہے, اور پھر ایک دم گھوڑا کو سر پر دوڑاتا ہے. کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد گرا نہیں گھوڑا, گھوڑا دھس گیا گھٹنے تک, اس کا آگے کی جو آگے جو ہوتا ہے نا گھوڑے کے وہ ہاتھ ہوتے ہیں, ہاتھ جو ہوتا ہے نا اس کا دھس گیا گھوڑے کا. اس کے بعد تو اسے کچھ سمجھ میں آنے لگا کہ یہ وہ چیز نہیں ہے جو میں سوچ رہا ہوں. پھر اٹھتا ہے, امان طلب کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ اسے قیصر و کسریٰ کے کنگن پہنائے جانے کی بات ہوئی تھی کہ تم پہنائے جاؤ گے. بہرحال یہ چھوٹا سا قافلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سراقہ بن مالک کو کہتے ہیں کہ پیچھے سراقہ بن مالک ان سے کہتا ہے, کچھ دینا چاہتا ہے ہدیتن تحفتن, پہلے امان طلب کر لیا, اسے یقین ہو گیا کہ یہ معاملہ کچھ الگ ہی ہے, اس لیے امان طلب کیا. امان طلب کرنے کے بعد وہ کچھ ہدیہ پیش کرنے لگا, کچھ تحفے, کچھ کھانا پینے کی چیزیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں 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 چاہیے, ہے نا, اپنے ساتھ رکھیں. اور بس اسے یہی ریکویسٹ کی گئی, اسے کہا گیا کہ تم ہمارے بارے میں کسی کو بھی خبر نہ دینا. سراقہ بن مالک اپنا پیچھے قبیلے کی طرف آتا ہے, اور جو بھی ادھر آنا چاہ رہا تھا سب کو وہاں سے بھگاتا ہے کہ نہیں ادھر کچھ نہیں ہے. بہرحال یہ چھوٹا سا قافلہ اور آگے چلتا ہے, اور آگے جا کر کے تھوڑی دیر کے بعد وہ واقعہ آتا ہے کہ ام معبد
और मैं माबद के खैमे से गुजरते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर एक मोजज़ा होता है, उम्मे माबद के खैमे से गुजरते हैं। उम्मे माबद वो लेडी थी जो कि वहां से गुजरने वालों की हेल्प क्या करते थे, उन्हें खाने वगैरह पेश किया करते थे। लेकिन उस वक्त क्या था ना कि उम्मे माबद के पास कुछ भी ना था, एक मरियल बकरी, मतलब बिल्कुल कमजोर और लागिर बकरी जो कि रेवड़ से हट चुकी थी, दोपहर का वक्त हो चुका था, यानी कि सारे बकरियां अपने चरागाह में चरने के लिए जा चुकी थी, एक छोटी सी लागिर कमजोर बकरी जो कि चल फिर नहीं सकती थी वो वहां पर थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिक्वेस्ट किया कि ये बकरी का दूध, वो उम्मे माबद कहती है क्या कि ये क्या दूध देगी, ये तो पहले ही रेवड़ से पीछे रह गई अपने कमजोरी की वजह से। फिर उसे तलब किया जाता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके तन पर हाथ मारते हैं और दूध भरा आता है, फिर इतना ज़्यादा उसे दूध निकालते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे लोग पीते हैं, और सारे लोग पीने के बाद सैराब होते हैं और दूध बच भी जाता है। शाम के वक्त उसका शौहर, उम्मे माबद का शौहर जब वापस आता है बकरियों को चरा करके, और वो देखता है कि घर में दूध है, घर में दूध है, और आप उम्मे माबद से पूछता है कि ये कहाँ से आया, तो उम्मे माबद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इतने बेहतरीन अंदाज से नक्शा खींचती हैं कि जितने भी सीरत निगार होते हैं और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुलिया को जब बयान करते हैं तो वही उम्मे माबद की हदीस को ज़रूर बयान करते हैं कि उनकी साख्त ऐसी थी, उनकी आंखें ऐसी थी, उनका बाल ऐसा था, उनका चेहरा ऐसा था, जिसे बाद में हसन बिन साबित भी बयान करते हैं कि वह अजमल मिन कलम तरकत था, यानी वह अहसन मिन कलम तलिद निसा। तो बहरहाल ये काफिला और आगे गुजरता है, फिर 8 रबीउल अव्वल में ये काफिला अमर बिन औफ के कबीले तक पहुंचता है जहां कुबा है, और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरते हैं, वहां एक मस्जिद की बुनियाद डाली जाती है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते हैं, 4 दिन, कुछ रिवायतों में आता है कि कुबा में 4 दिन ठहरे थे, कुछ जगह मिलता है कि वो 6 दिन ठहरे थे और कुछ जगह मिलता है कि 10 दिन ठहरे थे। बहरहाल वहां जब कुबा में ठहरे हुए थे तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आपके साथ आकर के मिल जाते हैं। बहरहाल एक छोटा सा काफिला फिर और बढ़ता हुआ बढ़ जाता है, और वो 12 रबीउल अव्वल के मौके पर वो मदीने की तरफ रवाना होते हैं। और सुबह सुबह मदीने वाले क्या होते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद के इंतजार पर रहा करते थे, डेली सुबह सुबह सारे लोग टीले के पास आते और इंतजार करते, यानी कुबा से आने वाला यानी मक्का से आने वाला जो रास्ता था उधर आते और देखते, जब वो देखते कि कोई नहीं आ रहा है तो वो अपने घरों को वापस चले जाते। तो उस दिन क्या हुआ कि एक यहूदी किसी काम की वजह से ऊंचाई पर चढ़ा हुआ था, उसने देखा क्या कि ये कुछ लोग आ रहे हैं। सफ़र में क्या हुआ था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी लोग मिले थे, उसमें से ज़ुबैर बिन अवाम भी थे जो सफ़ेद कपड़ा दिए थे, तो वो सफ़ेद कपड़ा लहराते हुए आ रहे थे। इसको देख करके यहूदियों ने मतलब आवाज़ लगाई कि देखो जिसका तुम्हें इंतज़ार था वो आ चुके हैं, वो आ चुके हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनियाँ, छोटा सा काफिला बनू सालूम के एरिया से होते हुए बनू नजार तक, जो कि आपका मामू का खानदान भी था, यानी कि नाना है ना, आपके जब ऊपर की हिस्ट्री पढ़ेंगे शिजरा पढ़ेंगे तो पता चलेगा बनू नजार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने नाना के खानदान के थे। तो उस कबीले में एक ऐसी जगह पर जाकर के ऊँटनी बैठती है जहाँ पर आज मस्जिद नबवी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में दाखिल हो रहे थे तो उनके इस्तकबाल के लिए बनू नजार वाले अपने हथियार और असलहा लेकर के, आज भी हम लोग देखते हैं ना क्या कि किसी का इस्तकबाल करना होता है तो मुख्तलिफ किस्म के औजार लेकर के, हथियार लेकर के, कुछ पटाखे वगैरह भी छोड़ते हैं बहुत सारे जगह है ना। और उस वक्त कुछ बच्चियाँ जो है ना ये नस्म तलावत कर रही थी, तला अल बद्र अलैना मिन सनियातिल विदाय वजब शुक्र अलैना मा दअ लिल्लाहि दअ। तो इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचते हैं और फिर यहां पर इस्लाम पूरी तरीके से सेंट्रलाइज हो चुका है और पूरी तरीके से अब यहां पर इस्लामिक स्टेट मदीना की बुनियाद रखी जाती है। और इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सीरत को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और सीरत से हमें सबक हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बारकल्लाहु लना।